बच्चों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं हाजिर हूं आपके सामने विज्ञान के एक नए टॉपिक के साथ। तो इस वीडियो में आपको मैं समझाने वाला हूं इलेक्ट्रोस्कोप के बारे में। इलेक्ट्रोस्कोप आप जो है यहाँ देख सकते हैं, दो तरह का रखा हुआ है। एक गोल्ड लीफ पे बना हुआ है और एक एल्युमिनियम के लीफ पे बना हुआ है। ये होममेड है, जिसको मैंने अपने हाथों से बनाया। इसका दाम मुश्किल से अगर आप इसको बनाइएगा तो 25 से 30 रुपया में ये बनेगा और इसका प्राइस जो है वो आपका 600 रुपया है। तो दोनों को एक एक करके मैं ट्राई करता हूँ, दोनों काम करता है या नहीं करता है। यहाँ पे इसके लिए आपको एक पीवीसी का पाइप चाहिए और एक कोई वूलन क्लॉथ चाहिए। तो वूलन क्लॉथ जो है आप यहाँ देख सकते हैं, इसको मैं रब कर रहा हूँ। रब करने पे पहले मैं जो कंपनी द्वारा बनाया गया इलेक्ट्रोस्कोप है उसको ट्राई करता हूँ। देखिए लीफ आपका दिख रहा होगा कि ये रिपेल हो रहा है, यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं। एक बार और देख लीजिए, इसको मैंने रब किया और यहाँ पे देखिए लीफ आपका रिपेल हो रहा होगा, ठीक है। और अब यहाँ पे मैं आपको अपने द्वारा बनाया गया होममेड वाला इलेक्ट्रोस्कोप दिखाता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं, ये जो है इसका ये भी रिपेल कर रहा होगा, आप एक बार देख सकते हैं। जो एल्युमिनियम के फॉयल हैं वो आपका रिपेल होके दूर हटेंगे।